ये गान फट गया। सो गाइज व्हाट्सअप एंड वेलकम बैक टू माय चैनल एंड साइनिंग इनटू यश मालपन ब्लॉग। तो गाइज आज का ब्लॉग थोड़ा डिफरेंट है, यानी कि मैं इतने दिन से आपको ट्रैवल सीरीज़ का बता रहा था, यानी कि ट्रैवल सीरीज़ के ब्लॉग आ रहे थे मेरे, बट मैं अपने ब्लॉग्स में कुछ चेंजिंग कर रहा हूँ अब। तो गाइज अब से है ना मेरे ब्लॉग्स के अंदर है ना आपको मेरे चैलेंजिंग वीडियो मिलेगी। तो गाइज मुझे आप बताना कि मैं किस टॉपिक में आप चैलेंजिंग वीडियो बनाऊँ। तो गाइज़ मुझे प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना मुझे। और अभी ये ब्लॉग मैं स्टार्ट करता हूँ और आज का चैलेंज है मेरा नो हैंड ईटिंग चैलेंज, जो कि मुझे हम 4 कैंडिडेट हैं। फर्स्ट ये पूरन, तू कौन है? तू है कौन रे? करसन। और वहाँ पे है अन्नू बैठा है। और हमें क्या करना होगा, हमारे पास में पेस्ट्री वगैरह पड़ी होगी, जैसे लाइक आप देख सकते हो यूँ, ये हमारे पास पड़ी होगी। हमें क्या करना होगा कि हमारे हाथ को फोल्ड करके हमें मुंह से खाना होगा। तो चलते हैं और चिल करते चिल। Round 1. तो गाइस हम लोग के पास है ना 4 पेस्ट्री है और हमें क्या करना है कि बिना हाथ टच करे इसको खाना है। तो आर यू गाइस रेडी? चिल करना पड़ो। अबे सारे पहले से अलग कुत्ते तो गाइस ये तीनों मेरे को चैलेंज करते हैं कि मेरे से पहले खाएंगे। तो गाइस देखते हैं कि सबसे पहले कौन खाता है। तो लेट्स एंजॉय। डील मत दे दीजिए, पकड़ दो तारीख का देखिए। पहले होल्ड कर दो, होल्ड कर दिया। तो गाइस 1 2 3 स्टार्ट। कौन है ये लोग? कहां से आते हैं ये? अब ज़्यादा पीने के लिए रेड में पूरी फर्स्ट पर आगे सुना क्या करता है अब तू आ गया बता हमेशा सिटी में बात में बता योग करना भाई ये फिनिश हो गई आज टाइट टाइट फिश ये मोटा बैठ है नाम का चैलेंज मेरा बता। तो गाइस आप देख सकते हो चैलेंज पड़ गया मेरे भाई। तो फर्स्ट कैंडिडेट जो जीता है वो है पूरन, सेकंड कौन था भाई? कृष्ण और थर्ड था कृष्णा। मेरा आगरा का तो गाइस मैं मेरे साथ अन्याय हुआ है और मैं अब किसी के साथ अन्याय नहीं होने दूंगा। Round 2. सेकंड राउंड पिज्जा राउंड। यस ये हमारा पिज्जा होने वाला है। नहीं लपातन बांध ली जो आता है चिटिंग कर लियो यार वाला जाओ खबर हो जाओ। ए चीटिंग नहीं करेगा भाई तू? नहीं पहले भी नहीं करी थी। Wait a minute. Who are you? जा रे रुक जा। अरे अरे ऐसा नहीं खाता गाइस 1 2 3 स्टार्ट। रुक जाओ। कुत्ता है तू कुत्ता।
गलत थाली प्लेट देखिए होती है ये भी टेस्टी करवा लियो ना बेटा फर्स्ट सेकंड और थर्ड चलो अभी तेरा भी चल रहा है अबे यार। अभी गाइस कंफर्म नहीं है दोनों में से सेकंड कौन आएगा तुम्हें सेकंड आ गया कितनी गहरी दोस्ती है इन दोनों की। समझ रहे हो आप केना मैंने नॉट नॉच तो बीच में आ रही है करवा ले यार नॉच में आगे इसलिए तुम लोग जीत गए नहीं तो मैं बताता कि मैं क्या चीज है नाक से ले लेता तो उनकी क्या जैसे तो आगे मेरा था ना ये देख जीप देख इसकी जीप तो गाइस यार जुगाड़ आप सभी को बड़े दुख के साथ सूचित करता हूँ कि मैं जीत गया हार गया पहला जीता है पूरन सेकंड ये दोनों इट्टो और एज ऑलवेज लास्ट Round 3. तो गाइस हमारा नेक्स्ट राउंड है आप देख सकते हो पताशी स्पाइसी पताशी चैलेंज सो गाइस आर यू रेडी ओए चीटिंग नहीं करेगा पहले यार बात की को नहीं 5 में गेम चलिएगा ओए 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 तारी चोट पड़ जाए ओए चीटिंग नहीं करेगा भाई हर काम मेरे से बंद है रामेश्वर समझा नहीं मन बुझा है क्या रे बात है अच्छी थी तो गाइस हमारा चैलेंज स्टार्ट कर रहा है। रुक जा पीछे रखा और चीटिंग नहीं करोगे भैया तुम चीटिंग करते रहे आप बहुत कर रहा हूं तो गाइस 1 2 तू खा ले यार मुंडा पानी इसको बॉडी करके टीम भी बोलते हैं अब यार कितनी देर होगी होना भी नहीं बोले बोलो बोलो बिना पानी होगा चल भाई बोल दे बढ़िया रमेश आप मसाला लो ठीक है बुला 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 आ जाएगा पास होना ऐसे ना मैं बस आप बताइए हो गया आप लगा दीजिए यार ये फर्स्ट है ये फर्स्ट है खालिया छाती बात कर दो सेकंड तीसरा और तो इसका पता है आगे तो बताइए ना कौन है तो भाई तो गाइस यार ऐसे बहुत ही खतरनाक मिर्ची तो कितनी देर बाद लेके आए कितनी थोड़ी देर मोटा पे जाए तो ना कर मेरे बाहर वो भी लाल मिर्ची आज सोगन कर ले इतनी बुरी चपड़ी जूंगर जूंगर लाल मिर्ची दिखाओ जूंगर लाल मिर्ची दिखाओ इसको देख लाल मिर्ची जूंगर जूंगर तो गाइस मैं पानी पीते हूँ और आप सभी को बड़े दुख के साथ सूचित करता हूँ इस बार गया इसके बाद हम देंगे मिर्ची 5 किलो मिर्ची डाल के लाएंगे इसको तीनों के 3 बजे देखो आज मान ले कर ले जाना था तो पड़ जाए हालत ही खराब कर दी इसकी देखा आपने लापरवाही का नतीजा है इसने पंगा गलत ले लिया यूपीएससी ओह माय गॉड ये ब्रो आती की हवा टाइट होने वाली क्योंकि इसमें डर की मिर्ची बहुत तेज ये भगवान क्या जुल्म है। ये डर की दूसरी मिर्ची यहाँ दिखा दे यहाँ दिखा कितनी मिर्ची है यहाँ दिखा ये देखो आज बहुत ही बुरा होने वाला है इसके साथ क्योंकि इसने हमको चैलेंज किया यहाँ दिखा बे मंगले पापा से चैलेंज ले बाबू नतीजों में मल डालो तरह हमसे पंगा लेना है यूपीएससी गांव में चैलेंज चैलेंज नहीं चला है चैलेंज ये भी ना अब इसको बोला कोई बात नहीं
ब्रो ये सवाल बहुत पुराना है, तो आप देख सकते हैं लाल मिर्च का पानी इसको पीना पड़ेगा और जब पिएगा पूरा पीना होगा भाई। चैलेंज तो कोई कोई भाव नहीं होता, आप कोई पानी पीना नो ऐसा नहीं है। आपने चैलेंज क्यों लगाया? मैंने चैलेंज तो मुझे लगता है क्या जवाब है चैलेंज भाई बोलते थे यार। अरे यार वो तो कितने के लिए बोला था? अरे ये हमारा देख मारो हमको जिंदा मत छोड़ो सालो। नहीं ये मेरी दादा है ये तो लाल बॉल यस जैसे तूने थापा नहीं दी आगे आगे पानी देगा एक बार बोलते थापा में बीच में थापा कोई चुनी ना ये इतनी भी चलेगा किसी ने सोची ना होगी। हालत टाइट होने जा रही है यस की। मुझके पी के बताया तुमने। ओह माय गॉड ये पी गया पूरी मिर्ची को पी गया। यो तुम्हारा भाई जोगेंद्र आज तक किसी ने पी ना होगी। पानी पिला रहे पानी ले पानी लेके बंद कर दे पानी। अरे पानी पूरी मिर्ची पी गया यो जोगेंद्र, थारा भाई जोगेंद्र पूरी मिर्ची पी गया। ये देखो भाई ने अपना चैलेंज पूरा करके दिखा दिया। मजा आया। हेलो गाइस, तो यश भाई की तो होगी हालत ख़राब हो गए वॉशरूम, तो इस वीडियो को हम हैंडल कर रहे हैं पीछे से। वो ये समझ लो कि लाल मिर्ची पीते वो लाल हो गए पूरे। आगे आगे भैया बताएंगे। तो भाइयों आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करो, शेयर करो और कमेंट करके बताओ वीडियो कैसा लगा आपको। और आप चैनल को सब्सक्राइब तो जरूरी कर लेना क्योंकि ऐसे चैलेंजेस वीडियो बहुत सारे आने वाले हैं आपके पास नए चैलेंजेस वीडियो के साथ।